Hello everyone, my name is Anupam Yadav and I welcome you all to class 5th Maths. So, we were discussing about the question which is based on HCF and LCM. And all the questions are basically based on the word problem. Because there are so many students which face problem due to the word problem. Okay? So, in today's class, we were once again discuss about some question which is based on HCF and LCM. And these question types will be also word problems. Okay, so let's take the first question. Example number 4, that is, it is saying that in 3 pieces of timber, there are 3 pieces of timber. Okay, timber is a tree. Okay, so this is the first one, this is the second one, and this is the third one. Check. Now, 3 pieces of timber, 42 meter. This is 42 meter. The height, the total length of this timber is 42 meter. Okay, 42 meter. The height of the second one is 49 meter. That is 49 meter. And the third one is 63 meter. Okay, 63 meter. Now the question is that I have now divided into planks of the 3 pieces of timber, that is 42 meter, 49 meter, and 63 meter long, have to be divided into planks. Okay, planks means small parts. Okay, so we have to divide into all the three into small parts. Okay, small parts of the same length, and the length should be same. Okay, what is the greatest possible length of each of the plank? Okay, देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है? आपके पास तीन टिम्बर है, 1, 2, 3 टिम्बर्स हैं, ठीक है? Now we have to divide all the three timbers into equal parts. हमें क्या करना है ना कि इसको break करना है. But ऐसा break करना है ना कि सारा equal parts में break हो और हमें maximum length लेनी है. It means सबसे long करके, सबसे लंबा करके हम कितने parts में इसको divide करें. तो इसमें क्या आ रहा है? Highest term आ रहा है. What will be the highest or the largest, greatest possible length? इसमें question क्या पूछा है कि what will be the greatest possible length of each plank? ठीक है, possible length of each plank, अच्छा इसको ना एक छोटे से एग्जांपल से समझते हैं कि सपोज करो आपके पास तीन चॉकलेट्स हैं, 1, 2 and 3, ठीक है, और आपके पास कितने फ्रेंड्स हैं? 10 फ्रेंड्स हैं, ठीक है, कितने हैं? 10 फ्रेंड्स. आराम से समझो, आपके पास थ्री चॉकलेट्स हैं, 1, 2 and 3, आपके पास 10 10 क्या है? चॉकलेट्स, ठीक है, 10 फ्रेंड्स हैं. Now what you have to do कि आपको ये तीनों चॉकलेट जो है ना अपने फ्रेंड्स में डिवाइड करना है, ठीक है, अपने फ्रेंड्स में क्या करना है? डिवाइड करना है. Now the question is that कि आपको ऐसे डिवाइड करना है कि जितने भी आपके 10 फ्रेंड्स है ना उस सब को इक्वल चॉकलेट्स मिले. क्या मिले? इक्वल चॉकलेट्स मिले. एंड इट शुड बी ऑल्सो इन योर माइंड कि जो लेंथ होगी चॉकलेट की, जो आप दो किसी ब्रेक करोगे इसको, वो मैक्सिमम लेंथ, वो ग्रेटेस्ट पॉसिबल लेंथ हो, मतलब आपको ज्यादा और इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है, ठीक है, लेंथ विल बी लार्जर एंड आपको इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है. सो रिमेंबर दैट इन सच टाइप ऑफ क्वेश्चन कभी भी आपको ग्रेटेस्ट दिखे ना, सो यू हैव टू ओनली फाइंड द एचसीएफ. आपको हमेशा क्या फाइंड करना है? एचसीएफ फाइंड करना है, ठीक है. सो व्हेनेवर यू विल फाइंड द ग्रेटेस्ट पॉसिबल और फाइंड द लार्जेस्ट पॉसिबल, एनीथिंग व्हिच इज रिलेटेड टू द ग्रेटेस्ट, देन ओनली यू हैव टू फाइंड द एचसीएफ. ओके, सो व्हाट यू हैव टू डू कि यू हैव टू फाइंड द एचसीएफ ऑफ व्हाट? 42, 49 एंड 63. 42, 49 एंड 63. नाउ if you get the LCM of 42, 49 and 63, the LCM will be the greatest possible length. LCM वो क्या होगा? जो आप LCM निकालोगे, जो LCM आपका आएगा, वही आपका greatest possible इसका होगा, length होगा each of each plank, हर एक plank को जो आप divide कर रहे हो, ठीक है? So remember that कि HCF, अच्छा HCF कितना आएगा? HCF will be 7. HCF कितना आएगा? 7 आएगा. Remember that, आप ये निकाल के देख लो. I already taught you each and everything, so I wish कि आप उसे चीज़ को करोगे. Find HCF, so आपको क्या आएगा? 7 आएगा, that is 7 meter. So each plank आप जो equally divide कर रहे हो, उसकी maximum length कितनी हो सकती है? 7 meter की हो सकती है.
ठीक है, 7 मीटर की हो सकती है, रिमेंबर, ठीक है। सो आई होप दिस क्वेश्चन इज क्लियर। नाउ मूव टू द सेकंड नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज द क्वेश्चन इज ए फाइव वेल बिगिन टू टोल टुगेदर एंड टोल रेस्पेक्टिवली एट इंटरवल ऑफ 6, 7, 8 and 12 seconds, ठीक है। आपके पास कितनी बेल्स हुई है? आपके पास टोटल है 5 bells, ठीक है। आपके पास 5 bells हैं एंड वो टोल कर रही है एट इंटरवल ऑफ 5 bells है। पहली बेल में पहले, दूसरी, ये ज्यादा 5 bells, ठीक है। ये कितने टाइम में? 6 seconds में, ये 6 seconds के इंटरवल पे, ये 7 seconds, 8 seconds, 4 bells, और 6 seconds के बाद ये बसता है, 7 seconds के इंटरवल के बाद ये बसता है, 8 seconds के इंटरवल के बाद ये वाली बेल बसती है एंड 12 seconds के इंटरवल के बाद ये बेल बसती है, ठीक है। नाउ द क्वेश्चन इज, अब देखो जैसे अभी से स्टार्ट हुआ 6 सेकंड बाद कौन सी बेल बजेगी? फर्स्ट। फिर अभी से ठीक 7 सेकंड बाद कौन सी बजेगी? सेकंड बार। फिर 8 सेकंड बाद, फिर 12 सेकंड बाद, ठीक है, एंड फिर 8 सेकंड बाद ये बार। ऐसे करके कि हर एक 8 सेकंड के बाद ये वाली बजेगी, हर एक 7 सेकंड के बाद ये वाली बेल, हर एक 6 सेकंड के बाद ये एंड हर एक 12 सेकंड के बाद ये। Now the question is that कि after how much time they will be together again, they will toll together again, ठीक है। कितने टाइम के बाद, at what time, आज से 1 घंटा पहले, 2 घंटा पहले, कितने टाइम के बाद ये सारी बेल क्या करेंगी? एक साथ बजेगी, ठीक है। So question is कि 6 सेकंड के बाद ये बजेगी, 7 सेकंड के बाद ये, 8 सेकंड के बाद ये, 12 सेकंड के इंटरवल के साथ ये बजेगी, तो कितने टाइम के बाद ये सारी बेल एक साथ बजेगी, ठीक है। So remember that ऐसे क्वेश्चन में जहां टूगेदर पूछा जाता है, ठीक है, टुगेदर पूछा जाता है, सो इन दिस टाइप ऑफ क्वेश्चंस ओनली यू हैव टू फाइंड द एलसीएम, ठीक है। क्या फाइंड करना रहता है आपको? एलसीएम फाइंड करना रहता है, ठीक है। सो वी हैव टू फाइंड द एलसीएम, एलसीएम ऑफ व्हाट? 6, 7, 8 and 12। नाउ आई होप कि ईच एंड एवरी स्टूडेंट्स नो हाउ टू फाइंड द एलसीएम ऑफ एनी नंबर, सो प्लीज फाइंड द एलसीएम ऑफ 6, 7 and 12, ओके। So by division method you can solve, but to find the LCM, pause the video and try to solve it. So let us try to solve 6, 7, 8, 12. 6, 7, 8 and 12. ठीक है? Now we will divide the smallest number which can divide at least 2 of them. So 3, 7, 4 and 6. Once again we will divide 2. So 3, 7, 2, 3. So if we divide 3, 3, 1, 7, 2 and 1. So there is no number which can divide all the at least 2 of them. So the LCM will be 2 into 2 into 3 into 7 into 2. So 2 2s are 4, 4 3s are 4 3s are 12 and 12 7s are, that is 12 7 14. So 12 14s are, what will be the answer? So 12 14s are 48. Okay? Sorry, 168, ठीक है? So 168, after multiplying, you will get 168. So LCM of 6, 7, 8 and 12 will be 168 second, ठीक है? So 168 second will be the answer of this question. It means 168 second के बाद ये सारी बेल एक साथ बजेगी, ठीक है? 168 second के बाद ये सारी की सारी बेल क्या बजेगी? एक साथ बजेगी. So this is all about the numericals. I hope each and every student got the concept. So try to solve more and more questions which is given in your book. And thank you so much. God bless you.